क्या आपने कभी सोचा है कि सूखे मेवों को काटना कितना मुश्किल है? आज मैं लाया हूँ सोलिट्यूड ड्राई फ्रूट कटर। इसमें है गैर हटाने योग्य स्टेनलेस स्टील ब्लेड जो सटीकता देता है। चिंता मत करो, ये तेज ब्लेड बिना मेहनत के काट देते हैं। आप इसे बारीक पाउडर में या मोटे पीस में बदल सकते हैं। इसका उपयोग करना बहुत आसान है, हर कोई कर सकता है। सुरक्षा का ध्यान रखते हुए इसमें एक सुरक्षित लॉकिंग तंत्र है और सफाई बस डिश वॉशर में डाल दो और हो गया। असेंबली इतनी आसान है कि आपको कोई परेशानी नहीं होगी। इसके मूल्य के मुकाबले यह आपके लिए एक बेहतरीन सौदा है। तो चलो इसे अभी ऑन नर्डर करें और अपने किचन को स्मार्ट बनाएं।